नमस्कार दोस्तों, एक आवश्यक सूचना। अगर आप आयोग की विज्ञापन संख्या 08 परीक्षा 2022 सम्मिलित कनिष्ठ सहायक मुख्य परीक्षा मतलब कि प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट 2021 के अंतर्गत टाइपिंग परीक्षा के लिए चुने गए हैं तो यह जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। टाइपिंग परीक्षा 19 दिसंबर 2024 से 29 दिसंबर 2024 तक लखनऊ के परीक्षा केंद्र इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंस, रजत विमेंस कॉलेज ऑफ एजुकेशन एंड मैनेजमेंट, न्यू पंचवटी, कामता, अयोध्या रोड, लखनऊ में आयोजित की जाएगी। परीक्षा का समय प्रथम पाली में रिपोर्टिंग टाइम सुबह 8 बजे से होगा, गेट बंद 10 बजे होगा। उसके बाद फिर द्वितीय पाली में रिपोर्टिंग टाइम दोपहर 12 बजे से होगा और गेट बंद 2 बजे से होगा। ध्यान रखें, समय पर पहुंचना बेहद जरूरी है, किसी भी प्रकार की देरी पर प्रवेश नहीं मिलेगा। अधिक जानकारी के लिए आयोग की वेबसाइट पर जरूर एक बार चेक करें। आपको एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।